वर्ष 1972 में लायन को भारत का राष्ट्रीय पशु घोषित किया गया था, लेकिन बाद में बाघ को राष्ट्रीय पशु घोषित कर दिया गया। शेर का वैज्ञानिक नाम पैंथेरा लियो है। लायन पानी में भी तैर सकते हैं। एक स्वस्थ शेर लगभग 80 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से दौड़ सकता है। करीब 2000 साल पहले पृथ्वी पर लगभग 10 लाख से भी ज्यादा शेर पाए जाते थे। 1940 के दशक में शेरों की संख्या करीब 4.5 लाख थी, जो अब घटकर करीब 35,000 ही रह गई है। केवल 8 में से एक नर शेर वयस्क होने तक जीवित रहते हैं। अधिकांश शेर 2 वर्ष की आयु में ही उनके झुंड से बाहर निकाल देने के कारण वह मर जाते हैं। वयस्क नर शेर के शरीर का वजन आमतौर पर 180 से 250 किलोग्राम और मादा शेर का वजन 120 से 180 किलोग्राम तक होता है। शेर की दहाड़ को लगभग 8 किलोमीटर तक की दूरी से भी सुना जा सकता है। नर शेर औसतन 10 से 14 साल तक ही जिंदा रहते हैं। 90% शिकार शेरनी करती है, शेर नहीं। क्या आप जानते हैं कि विश्व शेर दिवस 10 अगस्त को मनाया जाता है? पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा लायन अफ्रीका में पाए जाते हैं। नर शेर परिवार की रक्षा करता है। सिंहों के समूह को प्राइड कहते हैं। सिंह के मुंह में करीब 26 दांत होते हैं।